हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल सिविकॉन्सेप्ट। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ बिल्डिंग कंपोनेंट एंड देयर स्टैंडर्ड डायमेंशन। दोस्तों हाँ, जो घर बनता है या फिर बिल्डिंग बनती है उसमें कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं, बॉटम से लेके टॉप तक। दोस्तों सारे कंपोनेंट की डिटेल्स आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, एक फ्रेशर सिविल इंजीनियर को ये जरूर पता होना चाहिए कि जो एक घर बनता है, बिल्डिंग बनती है, उनमें दोस्तों कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं और उनकी जो दोस्तों एवरेज साइज या फिर बोले स्टैंडर्ड साइज क्या है। राइट, ये जानना एक सिविल इंजीनियर के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि दोस्तों कई बार इंटरव्यू में ये सारे जो कंपोनेंट है वो पूछे जाते हैं, इनका मतलब पूछा जाता है, इनके डायमेंशन क्या होने चाहिए, ये सारी चीज़ें दोस्तों पूछी जाती है। तो आज की वीडियो में इसकी मैं सारी जानकारी आपको देने वाला हूँ विद 3D मॉडल। राइट दोस्तों, उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आप एक मैंने मॉडल बनाया है, घर का मॉडल है। ठीक है, तो उसमें मैंने सारे कंपोनेंट यहाँ पे लिस्ट कर दी है। ठीक है, तो अब बॉटम से लेके टॉप तक मैं आपको धीरे धीरे सारे कंपोनेंट जो है उसकी डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहला जो कंपोनेंट होता है हमारे घर में दोस्तों, वो होता है फुटिंग। ठीक है, फाउंडेशन में जो फुटिंग आता है, राइट, सबसे पहले वही कंपोनेंट दोस्तों हम बनाते हैं। घर जब भी हम घर बनाते हैं, एक्सकेवेशन करके फुटिंग करके हम एक फुटिंग कॉलम खड़ा करते हैं। ठीक है, तो ये सारे जो आप देख सकते हैं, ये सारे जो बॉटम में पोर्शन है, ये सारे फुटिंग है। ठीक है, ये फुटिंग कॉलम आप देख सकते हैं, ये वाला। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए फुटिंग होता है, फुटिंग के ऊपर फुटिंग कॉलम होता है जो ऊपर तक जाता है। ठीक है, सीधे ग्राउंड लेवल तक जाता है। तो सबसे नीचे वाला कंपोनेंट अगर पूछा जाए तो आपको बताना है फुटिंग, फुटिंग के बाद फुटिंग कॉलम। और उसके बाद दोस्तों अगर पूछा जाए कि डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितनी होनी चाहिए। ठीक है, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितनी होनी चाहिए, अगर 1 से 3 माले का जनरल कंस्ट्रक्शन करते हैं तो 6 से 12 फीट का दोस्तों जनरली फाउंडेशन होता है। अगर 1 से 3 या 4 माले की बिल्डिंग या फिर घर आप बनाते हैं तो ठीक है, उससे ज़्यादा हाइट है तो स्ट्रक्चरल डिज़ाइन करानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो वो आप देख ले, जरूर चेक कर लेना। ठीक है, तो सबसे नीचे आएगा फुटिंग, फुटिंग के बाद फुटिंग कॉलम और इसके बाद डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितनी आएगी, 6 से 12 फीट की होती है। 1 से 4 माले की अगर घर बना रहे हैं तो उसके बाद ठीक है, जैसे फुटिंग कॉलम ऊपर जाता है तो उसके बाद आता है ग्राउंड लेवल। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा ग्राउंड लेवल है। इस तरफ भी देख लीजिए, ये हमारा ग्राउंड लेवल है। तो ग्राउंड लेवल पे जो आता है वो ग्राउंड बीम आता है, जिसकी साइज दोस्तों 9x9 या फिर 9x12 की जनरली रखी जाती है। तो मिनिमम 9x9 और मैक्सिमम दोस्तों 9x12 का यहाँ पे ग्राउंड बीम बनाया जाता है। ठीक है, डिपेंड ऑन द स्ट्रक्चरल डिजाइन, स्ट्रक्चर की डिजाइन कैसी है उस हिसाब से ग्राउंड लेवल पर जो बीम बनते हैं उनको ग्राउंड बीम कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है हमारा ग्राउंड बीम। ये वाला जो ये सारे पोर्शन जो है, ये ग्राउंड लेवल वाले बीम जो है वो हमारे ग्राउंड बीम है, जिसकी साइज 9 इंच बाय 12 इंच की है। उसके बाद ऊपर आती है अर्थ फिलिंग। ग्राउंड बीम के ऊपर और प्लिंथ बीम के बीच का जो पोर्शन होता है उसमें अर्थ फिलिंग होती है। अर्थ फिलिंग जनरली दोस्तों आप देख सकते हैं कि 18 इंच से 36 इंच के करीब, मतलब 1.5 फुट से लेके 3 फीट के बीच में दोस्तों ये अर्थ फिलिंग जनरली होती है। डिपेंड ऑन द प्लिंथ लेवल, प्लिंथ लेवल आपका ज़्यादा रहेगा तो अर्थ फिलिंग भी ज़्यादा आएगी, प्लिंथ लेवल आपका कम रहेगा तो अर्थ फिलिंग भी कम आएगी। ठीक है, तो ग्राउंड बीम की ग्राउंड बीम और प्लिंथ बीम के बीच में आती है हमारी अर्थ फिलिंग, जो 18 से 36 इंच की होती है। उसके ऊपर अर्थ फिलिंग के ऊपर आएगा प्लिंथ बीम। तो प्लिंथ बीम की साइज दोस्तों 9 इंच बाय 12 इंच की होता है जनरली। ठीक है, डिपेंड ऑन द डिज़ाइन के हिसाब से, बट जनरल कंस्ट्रक्शन में 9 इंच बाय 12 इंच का यहाँ पे प्लिंथ बीम आपको देखने को मिल जाएगा। प्लिंथ बीम की आप ये सारे देख सकते हैं, ये सारे जो है वो प्लिंथ बीम है। कई बार दोस्तों ग्राउंड बीम और प्लिंथ बीम मतलब सेपरेट नहीं बनाए जाते। ठीक है, कई जगह पे ग्राउंड बीम बनाया जाता है, कई जगह पे प्लिंथ बीम बनाया जाता है। ठीक है, डिपेंड ऑन दी डिज़ाइन। तो ये प्लिंथ बीम 9 इंच बाय 12 इंच का आप देख सकते हैं। प्लिंथ बीम के ऊपर आता है डीपीसी। डीपीसी जनरली 5 सेंटीमीटर मतलब 50 mm का आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला ब्लैक वाला जो पोर्शन है वो हमारा डीपीसी है। करीबन उसकी जो थिकनेस होती है वो 50 mm मतलब 5 सेंटीमीटर के करीब होती है। और वो दोस्तों उसकी वीथ जो होती है, जितनी आपकी वॉल की वीथ होती है उतनी ही वहाँ पे रखी जाती है। ठीक है, डीपीसी अगर आपने प्लिंथ बीम और ग्राउंड बीम बनाया है तो शायद आपको ज़रूरत ना पड़े, बट अगर आपका लोड बेरिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है, मतलब वॉल से बना स्ट्रक्चर है, तो वहाँ पे प्लिंथ मतलब डीपीसी जो है वो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे दोस्तों ग्राउंड का जो मॉइस्चर है हमारी दीवारों पे ना चले। तो ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना, डीपीसी की थिकनेस कितनी होती है, 50 mm या फिर 5 सेंटीमीटर। डीपीसी के ऊपर वाला जो पोर्शन है वो होता है, ऊपर जो आता है वो कॉलम होता है। ठीक है,
कॉलम आप देख सकते हैं, ये करीबन सुपर स्ट्रक्चर का कॉलम है, 9 इंच बाय 12 इंच का यहाँ पे आपको कॉलम देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारे आप कॉलम देख लीजिए, ठीक है, ये कॉलम आप देख सकते हैं, ठीक है, कॉलम। और उसके बाद आता है हमारा ब्रिक मशीनरी वर्क, मतलब जो सुपर स्ट्रक्चर में ब्रिक वर्क जो होता है, ये सारी जो चीज़ें आप देख रहे हैं ये ब्रिक वर्क होता है सुपर स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो ये हमारा ब्रिक वर्क हो गया। अब इस तरफ आएंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे देखिए डोर का जो बॉटम लेवल है, विंडो का जो बॉटम लेवल है उसको सील लेवल बोला जाता है, राइट। सील लेवल की जो हाइट होती है वो दोस्तों हमारे फ्लोरिंग से जो विंडो है उसका बॉटम कैलकुलेट होती है। तो ये करीबन आपको 900 mm, मतलब करीबन आपको 3 फीट के करीब दोस्तों ये हमारी जो है सील लेवल की हाइट होती है। तो याद रखना, अगर पूछा जाए इंटरव्यू में कि सील लेवल की हाइट कितनी होती है तो 900 mm या फिर 3 फीट भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो विंडो का फ्लोरिंग के टॉप से विंडो का जो बॉटम है उसको सील लेवल कहा जाता है। और दोस्तों फ्लोरिंग के टॉप से विंडो का जो टॉप है, राइट, वो हमारा लिंटल लेवल आता है। तो लिंटल लेवल करीबन दोस्तों 7 फीट का होता है, राइट, मतलब यहाँ तक, ये आप देख सकते हैं, ये जो हाइट है यहाँ से लेके यहाँ तक का जो साइज़ है वो 7 फीट के करीब होता है। आपको यहाँ पे मेज़र करके मैंने दिखा दिया है कि लिंटल लेवल की हाइट कितनी होती है, 7 फीट, राइट। फ्लोरिंग के टॉप से विंडो के टॉप तक की हाइट मतलब हमारे लिंटल लेवल। और उसके ऊपर, राइट, जो लिंटल लेवल पे लिंटल बीम भी बनाए जाते हैं, क्योंकि दोस्तों वॉल का लोड हमारे विंडो पर ना आए, इसके लिए यहाँ पे लिंटल बीम भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जहाँ पे विंडो होगी वहाँ पे लिंटल बीम और डोर होगा वहाँ पे भी लिंटल बीम बनाए जाते हैं, ठीक है। तो लिंटल बीम की थिकनेस करीबन 4.5 इंच के करीब होती है, कम भी रखी जाती है, बट 4.5 इंच दोस्तों स्टैंडर्ड है, उतनी थिकनेस तो होनी चाहिए। और लिंटल बीम जो है वो विंडो के जो दोनों साइड है वहाँ से करीबन 6 इंच बाहर होते हैं, मतलब यहाँ से 6 इंच का दोस्तों बेरिंग दी जाती है, इसको बेरिंग बोला जाता है। तो देख सकते हैं आप 6 इंच बाहर है, ठीक है, और यहाँ भी देख सकते हैं कि आप ये 6 इंच बाहर है, मतलब इसको बेरिंग बोला जाता है। तो लिंटल की अगर पूछा जाए कि लिंटल की बेरिंग कितनी होती है तो 6 इंच की मिनिमम बेरिंग हमारी लिंटल बीम की होनी चाहिए, ठीक है। उसके ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे फ्लोर बीम, मतलब दोस्तों हमारा जो बीम आता है, राइट, मेन बीम है फ्लोर लेवल पे, सीलिंग लेवल पे, वो हमारा 9 इंच बाय 12 इंच का है। ये साइज़ भी दोस्तों डिपेंड ऑन द स्ट्रक्चरल डिज़ाइन, बट नॉर्मल कंस्ट्रक्शन है तो वहाँ पे 9 इंच बाय 12 इंच का कॉलम बीम दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद आएगा स्लैब, राइट। स्लैब की जो थिकनेस है यहाँ पे आपका 4.5 इंच का यहाँ पे स्लैब आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे स्लैब आएगा करीबन 4.5 इंच का स्लैब दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों स्लैब जो है ये मैं यहाँ पे इंडिकेट कर देता हूँ, ये स्लैब है, बीम के ऊपर फिर स्लैब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ भी देख सकते हैं स्लैब है करीबन 4.5 इंच का, यहाँ पे आपको स्लैब देखने को मिल जाता है। उसके ऊपर आता है दोस्तों आती है पैरापेट वॉल, ठीक है, उसके ऊपर आती है पैरापेट वॉल। ये पैरापेट वॉल है, इसकी हाइट भी दोस्तों करीबन 3 फीट 900 mm के करीब होती है, ठीक है। और उसके ऊपर, राइट, पैरापेट वॉल करीबन 3 फीट या फिर 900 mm, और उसके ऊपर आता है कोपिंग वाला पोर्शन, ठीक है। तो ये ऊपर वाला जो पोर्शन होता है, राइट, कॉलम के और वॉल के ऊपर वाला पोर्शन, उसको कोपिंग बोला जाता है। तो ये सारे कंपोनेंट है दोस्तों यहाँ पे एक बिल्डिंग पे, ठीक है, घर बनते हैं तो उसमें ये सारे कंपोनेंट हमें याद रखने हैं। सबसे पहले एक बार रिपीट कर देता हूँ, सबसे पहले नीचे आता है फुटिंग के बाद फुटिंग कॉलम, उसके बाद डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, फिर ग्राउंड बीम, उसके बाद अर्थ फिलिंग, प्लिंथ बीम, डीपीसी, सुपरस्ट्रक्चर कॉलम, सुपरस्ट्रक्चर वॉल, उसके बाद सील लेवल, लिंटल लेवल, और उसके बाद लिंटल लेवल की जो थिकनेस है वो लिंटल बीम, और राइट, उसके बाद पैरापेट वॉल जो होता है हमारा, ठीक है, पैरापेट वॉल को हम ऊपर की तरफ ले जाते हैं, राइट, यहाँ से ऊपर तरफ, ठीक है। उसके बाद आते हैं फ्लोर बीम, और उसके बाद हमारे जो है कोपिंग या फिर यहाँ पे डैम प्रूफ कोर्स जो बोलते हैं टेरेस पे, वो आएगा, ठीक है। तो ये सारे कंपोनेंट होते हैं दोस्तों एक बिल्डिंग या फिर घर बनाने के लिए, ठीक है। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए ज़रूर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें मैंने सारे कंपोनेंट आपको बता दिए हैं। और दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल सिविकॉन्सेप्ट।